आप सभी भाइयों को मेरा नमस्कार। जैसा कि आप जानते हैं, आज के समय में छोटे छोटे बच्चे जैसे जैसे मौसम बदलता है तो खांसी का देने के बाद भी उनको आराम नहीं मिल पाता है और साथ साथ उन दवाइयों के साइड इफ़ेक्ट उन बच्चों में पाए जाते हैं। तो मैं आज आपको एक ऐसी जड़ी बूटी बताऊंगा जिसके सेवन करने से बच्चे को खांसी में बहुत आराम मिलेगा और अधिक समय तक उसकी खांसी बच्चे से दूर रहेगी। जैसे बच्चा रात को सोता है, सोते सोते उसकी खांसी उठनी शुरू हो जाती है, बच्चा पूरी रात परेशान रहता है। उसमें अगर हम एलोपैथिक दवाई देते हैं, कभी आराम मिल जाता है, कभी नहीं मिलता है। तो उसी के चलते मैंने एक वीडियो बनाई है जिसका इलाज बहुत अधिक सफल इलाज माना गया है। जो औषधि बिल्कुल आपके बच्चे के लिए रामबाण साबित होगी। इस औषधि को आप 10 साल से नीचे बच्चे को दे सकते हैं। आइए मैं उसका आज बिल्कुल पूरा तरीका बताऊंगा, कैसे लेनी है, कैसे बनानी है, पूरा तरीका बताऊंगा जिससे आपको बनाने में परेशानी ना हो। देखिए, आइए मैं आपको वो जड़ी दिखाता हूँ। देखिए, ये वो जड़ी है, ध्यान से देखिए। इस जड़ी का नाम अलग अलग क्षेत्र में अलग अलग नाम से जाना जाता है। हमारे यहाँ इसको बोलते हैं सैहुड़, सैहुड़ जड़ी। ध्यान से देखिए आप, हर जगह पाया जाता है। इसमें छोटे छोटे कांटे भी होते हैं, यह पेड़ लंबा हो जाता है। यह मैंने अपने यहाँ गमले में लगाया हुआ है और मेरे यहाँ पर आस पड़ोस में जिसको भी बच्चे को खांसी होती है, मैं इसी को तैयार करके उन बच्चों को देता हूँ। तो ध्यान से देख लीजिए इस पौधे को। इसका आज मैं पूरे विधि बताऊंगा आपको, कैसे कैसे बनाना है, कैसे कैसे लेना है। ध्यान से देख लीजिए और इसका इस्तेमाल आप ज़रूर करके देखना। इस पेड़ का नाम है सैहुड़, सैहुड़ बोलते हैं इस पेड़ को। बहुत अच्छी औषधि है। चलिए आगे की विधि बना के दिखाता हूँ मैं आपको। आइए चलो बनाना शुरू करते हैं। ये पहले गैस पे मैंने तवे को गरम किया है, उसके ऊपर ये 2 पत्ते डाले हैं। इनका नाम सैहुड़ है, जो खांसी में काफ़ी आरामदायक होते हैं। अब इनको अच्छी तरह मैं भून लेता हूँ ताकि ये जल्दी से कवर हो जाए। इनको जैसे जैसे आप भूनते रहेंगे, इनका आकार पानी सूखने में थोड़ा टाइम लगेगा, इनका आकार बहुत छोटा हो जाएगा। जैसे जैसे मैं इसको भूनूंगा, इसको भूनने के बाद मुझे इसको बिल्कुल देखिए, थोड़ा वीडियो मैंने स्किप कर दिया था। इसको थोड़ा टाइम लगता है होने में। आप आवश्यकता अनुसार थोड़ा ज़्यादा भी ले सकते हैं, जितनी आपकी आवश्यकता है। बाकी इसको भूनने के बाद इसमें से बहुत बहुत थोड़ा जो होता है, इसकी राख राख निकलती है, जिसका हमें इस्तेमाल करना है। मैं थोड़ा उसको जल्दी जल्दी कोशिश करूँगा उसको तैयार होने की, ताकि वीडियो ज़्यादा लंबी ना बन पाए। आप देखिए, ये भूनने के बाद कितना थोड़ा सा हो जाता है। इसकी राख बहुत अधिक कम हो जाती है, पर जितनी इसकी राख कम होती है उतना ही अच्छा इसका रिजल्ट होता है। देखिए, ये हरे पत्ते थे,
ये इसको तवे पे भूनने के बाद ये ऐसे हो गए हैं, जिनकी मैंने राख तैयार कर ली है। और इसके बारे में कंप्लीट करके मैं आपको बताऊंगा कैसे कैसे आपको देनी है और कितने दिन तक देनी है, ये भी बताऊंगा। देखिए मैं आपको बता दूं, 2 पत्तों को भूनने के बाद ये इसमें से जो तैयार हुआ है, इसको आपको हाथ से ऐसे बारीक कर लेना है, जिससे बच्चे को लेने में कोई परेशानी ना हो। देख ली आपने, इसको बहुत बारीक कर लिया है, ऐसा हो गया है जैसे कि चूरन टाइप का हो गया है। इसमें करना क्या है, आपको 1 चम्मच शहद लेना है। जैसे ही आप शहद लोगे 1 चम्मच, 5 साल से जो कम का बच्चा होगा उसको 1 चम्मच शहद में मिला के आपको इतना देना है, एक चुटकी, 1 चुटकी 1 चम्मच शहद में मिला के देना है 5 साल से कम बच्चे को। अगर 5 साल से ऊपर का बच्चा है तो आप 2 चुटकी बड़े चम्मच शहद में मिला के 2 चुटकी दे सकते हैं। अगर खांसी बच्चे को ज़्यादा है तो ये आपको 3 टाइम करना है। अगर बच्चे को खांसी कम है तो ये आपको 2 टाइम करना है। विश्वास करना, पहले ही दिन से आप